देखो अकाली दल ने कभी गश्त जोड़ के लिए अपील नहीं की ना या गठजोड़ की जरूरत है ना तो हम घट गिनती के इंटरेस्ट सेक्रीफाई कर सकते हैं ना हम फेडरल स्ट्रक्चर को ख़त्म करने वाली पार्टी की सपोर्ट कर सकते हैं नफ़े नुकसान पार्टियाँ जो दोष्ती हैं कभी कामयाब नहीं होती देखो अकाली दल ने कभी गश्त जोड़ के लिए अपील नहीं की ना या गठजोड़ की जरूरत है श्रोमणी अकाली दल एक सत्ता की पार्टी नहीं सिद्धांत की पार्टी है श्रोमणी अकाली दल ने अपनी कोर कमेटी ने एक सर्वसम्मति से रेजोल्यूशन पास कर दिया था कि पंजाब की मांगें पंजाब की किसानों की मांगें संविधान फेडरल स्ट्रक्चर और सिख धर्म में जो सरकारों का दखल चल रहा है इस बारे हमें जितनी देर कोई गवर्नमेंट कोई पार्टी एश्योरेंस नहीं देती उतनी देर हम किसी से भी कोई गठजोड़ नहीं करेंगे तो अच्छा हुआ जाखड़ साहब ने ये ऐलान कर दिया हमने तो पहले ही कर दिया था क्योंकि एक रीजनल पार्टी के नाते जो पंजाब के हितों की पहरेदार है चाहे वो पंजाब में रहने वाला सिख हो हिंदू हो मुसलमान हो ईसाई हो ना तो हम घट गिनती के इंटरेस्ट सेक्रीफाई कर सकते हैं ना हम फेडरल स्ट्रक्चर को ख़त्म करने वाली पार्टी की सपोर्ट कर सकते हैं क्योंकि जितने बहु भाषाई धर्मी बहु नस्ली ये देश है इसमें यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कभी कामयाब नहीं होगी इधर फेडरल गवर्नमेंट चाहिए फेडरल गवर्नमेंट से जो मौजूदा गवर्नमेंट है वो नहीं बिहेव कर तो रही लगता है विधानसभा चुनाव पार्टी को था। नफे नुकसान नफ़े नुकसान पार्टियाँ जो देखती हैं कभी कामयाब नहीं होती पार्टियाँ देखती है कि उनकी सोच क्या है उनमें प्राप्त क्या करना है उनमें लड़ाई क्या करनी है उन्होंने उनकी जिम्मेवारी क्या है श्रोमणी अकाली दल इस गल का वचनबद्ध है पंजाबियों के साथ के पंजाब में आपसी भाईचारा और फेडरल स्ट्रक्चर हो और जो सिखों के गुरुद्वारे का प्रबंध है इसमें कोई सरकार दखल ना दो कांग्रेस तो और भारतीय जनता पार्टी दोनों ने दखल दे हरियाणा कमेटी बनाई है मदूर साहब के कानून में दखल दिया पटना साहब की कमेटी में दखल दिया दिल्ली की कमेटी हुई है जाए कर ली ये सब चीज़ें हैं जो श्रोमणी अकाली दल कभी प्रवान नहीं कर सकता